बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज अक्टोबर मसरे बात्या भय बढ़ुची बात्या भय अक्टोबर मास को बात्या भय डरैला पुणी एक लघुचाप तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज अक्टोबर मास को बात्या मास बोली कहुए एवं एवं बंगोपसागर पुणी थे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही जो बात्यार भय बढ़ी भारतीय पाणीपाग विभाग आईएमडी आकलन अनुसार आसंता 24 तारिख आखपाखे दक्षिण पूर्व बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि हो यह क्रमशः पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर आहरी अधिक घनीभूत होवार संभावना रही आईएमडी विस्तृत रिपोर्ट अनुसार यह सिस्टम 26 तारिख आखपाखे अधिक घनीभूत हो एक अवपातर रूप नहीं पारे तथापि यार संभाव्य तीव्रता विषय में कौन स्पष्ट आकलन कर आईएमडी लघुचाप प्रणाली संपर्क में कौन स्पष्टीकरण देना अन्य पक्षे अरब सागर में एक लघुचाप सृष्टि होती जहाँ अधिक घनीभूत हो बात्यार रूप नेबार आशंका रही आईएमडी आकलन कर ओडिशा भली राज्यगुड़िक जो प्राकृतिक विपर्यर इतिहास लंबा सेठारे यह संभाव्य बात्या नहीं सतर्कता जारी कर आईएमडी ईआरएफ मॉडल अनुसार पश्चिम मध्य बंगोपसागर बात्या सृष्टि होवार आशंका 40 ରୁ 50% रही पाणीपाग विभाग कही तेज बंगोपसागर लघुचाप क्षेत्र जातीय पाणीपाग संस्थार पूर्वानुमान अनुଯାयी मॉडल दक्षिण पूर्व बंगोपसागर और संलग्न अंडमान सागर एक लघुचाप क्षेत्र विकास को सूचित कर जहाँ अधिक तीव्र होबार एवं पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर संभावना रही आसंता सप्ताह बंगोपसागर साइक्लोजेनेसिस जहाँकि अवपात एक अनुकूल परिवेश रही पाणीपाग विभाग पक्षर कहुई तेज बांग्लादेश आड़ को मुहांबार संभावना अधिक रही एने आंचलिक पाणीपाग केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते आगामी दिन में यार तीव्रता और दिग विषय में अधिक जमापड़ आमे पाणीपाग स्थिति उपर तीक्ष्ण नजर रखिचु पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार यह लघुचाप पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति कर आशंका कर देशर उपकूल अतिक्रम कर बांग्लादेश आड़ को मुहांब कि नहीं ताहा आग को जमापड़ तेज देशरू मौसुमी वायु प्रत्याहार अन्यपटे दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायु गतकाली दिन समग्र देशरू प्रत्याहार होता पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दी जाए देशरू मौसुमी वायु अपसारी जाता बेले बर्तमान तापमात्रा स्वाभाविक रही पाणीपाग विभाग आकलन कर तेज 17 ରୁ 23 अक्टोबर मध्य रातिर एवं दिन तापमात्रा स्वाभाविक रही 24 ରୁ 30 अक्टोबर पर्यंत रातिर तापमात्रा स्वाभाविक अधिक रही आशा कर विभाग किंतु यही समय मध्य दिन तापमात्रा स्वाभाविक रही।